وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير الناصر الواقعين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. نماز گزاران عزیز، سلسلہ بحث مختصر شرح دعائے تعقیبات نماز صبح جو عام طور سے پڑھی جاتی ہے، خصوصی طور پر ہمارے اس سینٹر میں، اس کی ابتدا بسم اللہ وصلی اللہ علیہ وآلہ وافضل امری الی اللہ سے ہوتی ہے. کل جو دو جملوں کی ہم نے مختصر شرح آپ کی خدمت میں پیش کیا، وہ سورہ غافر کی دو آیتیں تھیں، اور اگلے مرحلے میں پھر دو آیتیں ہیں جن کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناه من الغم وکذلک ننجی المؤمنین. یہ بھی در حقیقت قرآن مجید کی دو آیتیں ہیں. بہرحال ان دعاؤں کی تعلیم جو ہمارے ائمہ علیہ السلام نے ہمیں دی ہے، انہوں نے اکثر ایسی دعاؤں کی تعلیم دی ہے کہ جن کا منبع، جن کا سورس قرآن مجید ہے. تو اس سے ایک بات یہ بھی واضح ہوتی ہے کہ حقیقت میں دعا بھی وہی دعا زیادہ بہتر ہے کہ جس کا رابطہ وحی الہی سے ہو، کلام خداوند عالم سے ہو. تو یہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین سورہ انبیاء کی آیت نمبر 87 ہے، آیت نمبر 87، حالانکہ پوری آیت نہیں ہے، آیت کا ایک حصہ ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ آیت مغربین کے درمیان جو نماز غفیلہ پڑھی جاتی ہے، اس میں بھی اس آیت کی تلاوت کی جاتی ہے. یعنی اس آیت کی ابتدا در حقیقت وَظَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ عَنْ لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَ فِي الظُّلُمَاتِ، جو نماز غفیلہ میں طریقہ بیان کیا گیا ہے، اس میں اس آیت کی تلاوت ہوتی ہے. تو جاتے جاتے انسان یہی خداوند عالم کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے کہ لا الہ الا انت، پروردگار تیرے علاوہ کوئی اور معبود نہیں ہے، کوئی لائق عبادت ہے تو وہ تو ہی ہے، لائق پرستش اور لائق تعریف ہے تو وہ تو ہی ہے، تیرے علاوہ کوئی اور نہیں ہے. پھر ایک تو خدا کی وحدانیت کا اعتراف کرتا ہے، اور سبحانک انی کنت من الظالمین، خدا کی پاکیزگی کا اعتراف کرتا ہے کہ سبحانک تو ہی ہر عیب سے پاک ہے، خدا کے علاوہ جتنی مخلوقات ہیں کوئی نہ کوئی عیب اس میں پایا جاتا ہے، لیکن خدا میں اور خدا نے جس حساب سے اس دنیا کو خلق کیا ہے اس میں کوئی عیب نہیں پایا جاتا. نہ آج تک کوئی سائنس یہ نہیں بیان کر سکی کہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکلتا تو اچھا ہوتا، چاند رات میں نہیں دن میں نکلتا تو اچھا تھا، کسی نے عیب نہیں نکالا ہے، اس سسٹم سے اللہ نے پیدا کیا ہے. تو جو اس نے خلق کیا ہے، جس نظام کو اس نے ایجاد کیا ہے، نہ اس نظام میں کوئی عیب پایا جاتا ہے اور نہ ہی خالق نظام میں کوئی عیب پایا جاتا ہے. تو سبحانک پروردگار تو ہی پاک و پاکیزہ ہے. اب جب انسان خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو کے خدا کے بے عیب ہونے اور ہر نقص سے
बरी होने का एतराफ करता है तो फिर अपनी कमजोरी का भी एतराफ करता है। इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, दर हकीकत मैं ही गुमराह हूँ, है ना, गुमराहों में से मेरा शुमार होता है। यानी तेरा लुत्फ ना हो तो मैं अपनी मर्जी से किसी तरीके की हिदायत भी हासिल नहीं करता। अच्छा, अगर हम गौर करें, तफासिर का मुतालिया करें, तारीख का मुतालिया करें, तो ये आयत मरबूत है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम से। वज़न्नून, है ना, नून के मानी इब्रानी ज़बान में मछली के हैं। चूँकि हज़रत यूनुस मछली के पेट में चले गए थे एक सज़ा के तौर पर, एक तंबीह के तौर पर, तो आम ज़बान में हम कहें तो मछली वाले, यानी मुराद उससे हज़रत यूनुस है। क्यों इनको जाना पड़ा मछली के पेट में? ज़ाहिर सी बात है कि हज़रत नूह ने, एक हज़रत यूनुस ने एक अरसा दराज तक कौम में तबलीग किया, बहुत ज़माना तबलीग किया, लेकिन इनकी पूरी तबलीग के नतीजे में दो ही लोगों ने हिदायत पाई थी। अल्लाह अकबर, है ना, मजालिस में बैठ के वाहवा बोलने वाले बहुत होते हैं, लेकिन अमल के मैदान में कुर्बानी पेश करने वाले, सामने आने वाले, ये बहुत कम ही होते हैं। हाँ, तो बहुत लोगों के सामने उन्होंने तबलीग की, खुदा की वहदानियत के पैगाम को पहुँचाया, लेकिन नतीजा क्या हुआ? दो ही लोग हिदायत कर सके। उनमें से एक आबिद था, बहरहाल इबादत की रोशनी की वजह से थोड़ी सी जान उसमें रही, तो वो हज़रत यूनुस की बात पर लबैक कहकर हाजिर हो गया, और एक आलिम था जो इल्म की रोशनी लेकर हज़रत यूनुस के साथ आए। दो ही लोग हिदायत पाए तो बहरहाल आदमी कब तक तबलीग करेगा, कब तक, है ना, पैगाम तौहीद को पहुंचाता रहेगा? बहुत अरसा दराज के बाद भी दो ही लोगों की वो हिदायत कर सके तो ये एक तरीके से रंजिदा हो गए, गमजदा हो गए कि इतनी तबलीग और इतनी हिदायत के बाद दो ही लोग राह रास्त पर आए हैं, अब क्या किया जाए। तो जो आलिम था, इनके साथ हुआ था, उसने मशवरा दिया कि अब ये कौम सुधरने वाली नहीं है, इनके लिए बद्दुआ कर दी जाए, है ना। तो हज़रत यूनुस ने बद्दुआ की और फिर ये सोचा कि अब तो मैं इतनी तबलीग कर चुका हूँ, इतना पैगाम पहुँचा चुका हूँ, हुज्जत तमाम कर चुका हूँ, मुझे अब यहाँ से जाना है। तो उन्होंने एक कश्ती का इंतखाब किया, जिस बस्ती में वो रहते थे उस बस्ती को छोड़ के दूसरी बस्ती में चले गए। तो इनका यही सफ़र इनके लिए एक सज़ा का सबब बन गया, हालांकि कोई गुनाह नहीं, मासूम हैं, नबी हैं, है ना, उनसे ना सहवन कोई गलती होती है, ना आमदन कोई ख़ता उनसे होती है। लेकिन बात क्या है, खुदावंद आलम ने क्यों हज़रत यूनुस को मछली के पेट में भेजा? ताकि उनके लिए एक पैगाम हो। खुदावंद आलम ने कहा, ए यूनुस, तुमने निफरीन तो कर दिया, कौम की बद्दुआ के लिए तो तुमने हाथ उठा दिए, अजाब उनके ऊपर ज़रूर नाजिल हुआ, लेकिन अभी मेरा हुक्म तुम तक पहुंचा नहीं था कि तुम्हें उसी बस्ती में रहना है या बस्ती को छोड़ कर जाना है, है ना। तो यहाँ एक जो है काम हज़रत यूनुस ने यह सोचा कि मैं तो खलास पा जाऊँगा, मेरे लिए छुटकारा हो जाएगा इस कौम से, तो उन्होंने बस्ती को छोड़ दिया। तो खुदावंद आलम ने कहा, मेरी वही के नुजूल के बग़ैर आपने बस्ती को छोड़ा, तो अब नतीजा क्या होगा कि जिस कश्ती में ये सवार होकर जा रहे थे तो एक बहुत बड़ी मछली उस कश्ती पर हमला करती है, तो कुछ लोग उसमें सवार होते हैं। तो अब क्या हुआ, अगर किसी एक आदमी को ना फेंका जाता तो सारी कश्ती के ऊपर वो हमला होता, सारे लोग गर्क हो जाते। तो आपस में लोगों ने तय किया कि क्या किया जाए, अब किसी को ज़बरदस्ती तो नहीं डालते, अब नहीं फेंका जा सकता, एक काम करते हैं, अगर सबकी जान बचनी हो तो एक को कुर्बान होना पड़ेगा, चलो क्या किया जाए, कुर्रा कशी की जाए कि किसको फेंका जाए ताकि मछली का मुंह बंद हो जाए,
है ना, थोड़ा सा शिकार उसे मिल जाएगा तो वो आराम हो जाएगी, हम जब तक आगे निकल जाएंगे बचकर। तो खुर्रा जब डाला गया तो नाम हजरत यूनुस का निकल गया, तो सारे लोगों ने उठा के हजरत यूनुस को फेंक दिया, मछली के दहन में हजरत यूनुस चले गए। लेकिन खुदावंद आलम ने मछली को हुक्म दिया कि ना उसे निंगले और ना ही उनको चबाए। सही, खुदावंद आलम का ये लुत्फ करम हजरत यूनुस के साथ रहा। जब वो तारीकी में चले गए, मछली के पेट में अंधेरे में चले गए, तो तब कहा सुभानका परवरदिगार तू ही पाक है, हर ऐब से मुनज्जा है, इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, मुझे तेरी वही का इंतजार करना चाहिए था, मैंने जल्दबाजी की, अब मैं एतराफ करता हूँ अपनी गलती का। तो फिर खुदावंद आलम ने भी अगले मरहले में क्या कहा, फस्तजबना लहु, तो हमने हजरत यूनुस की आवाज को सुन लिया, उनकी आवाज का जवाब दिया। ना फकत ये कि फस्तजबना हमने जवाब दिया, बल्कि वनजैनाहु मिनल गम, बल्कि हमने हर तरह के गम से उन्हें नजात दिया। फिर हमने मछली को हुक्म दिया, वो साहिल के किनारे आ गई, उसने अपना दहन खोला, हजरत यूनुस बाहर निकल गए, है ना। तो वकज़ालिका नुंजिल मुमिनीन, अब ये पैगाम हम लोगों के लिए है। तो खुदा बंदे आलम ये कह रहा है कि अगर तुम किसी तरीके की गुमराही और अंधेरों में तुम घिर जाओ तो मुझे पुकारो, है ना। तो उसी तरीके से जिस तरीके से हमने यूनुस को पनाह दी है, अंधेरे से निकाल कर उनको रोशनी की तरफ लाया है, वैसे ही हर मोमिन को हम अंधेरे से निकाल के उजाले और हिदायत की तरफ लाने के लिए तैयार हैं। वकदालिका नुंजिल, यानी हम नजात देने के लिए तैयार हैं मोमिनीन के, बस शर्त क्या है, मोमिनीन मेरी बारगाह में आ जाएं और अपनी गलती का एतराफ करके मुझसे हिदायत तलब करें, है ना। तो ये दुआ जो कितनी अजीम दुआ और कैसी तालीम दी है, यानी इस दुआ जो अब तक ये दुआएतें हमने तिलावत की, उसका खुलासा यही बनता है कि इंसान अपनी कमज़ोरी का एतराफ़ करे और खुदा की कुदरत का एतराफ़ करे, चाहे लाख वो इबादत करे अपनी इबादत पर नाज ना करे, बल्कि खुदा के लुत्फ़ करम और उसके एहसान पर ही भरोसा करे। खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ है, खुदावंद आलम मुहम्मद वाले मुहम्मद के सदक़े में सही मानों में वाकई मानों में खुदा और रसूल की इताअत करने की तौफीक अता फरमाए। वआखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला सय्यदना मुहम्मद व आलिहि अत्तहिरीन।